जब आप अपने हाथों को क्रैकिंग करते हो तो आवाज़ आती है ना, जो हाथों के अंदर जॉइंट्स होते हैं जब उनको बेंड किया जाता है एक पोजीशन में, जब उनको बेंड किया जाता है ऊपर से दबाया जाता है तो आवाज़ आती है। तो वो आवाज़ क्यों आती है? वो बेसिकली ये होता है कि जॉइंट्स के दरमियान एक गैस होती है, लिक्विड जैसी गैस होती है, वो फट जाती है तो उसके बाद फिर वो आवाज़ आती है। तो अगर एक दफ़ा हम करते हैं तो उससे कोई नुकसान तो नहीं होता वैसे, जो वो इससे जो आपके मसल्स होते हैं वो भी रिलैक्स होते हैं और ये जो गैस और लिक्विड होता है ये दोबारा बन जाता है 20 से 25 मिनट के बाद, ये दोबारा फिर बन जाता है। उसके बाद आप फिर अपने हाथों को क्रैकिंग नकल्स कर सकते हो।